Today my topic is AC machines. So this is for the fundamental of electrical and electronics engineering students. Content is principle and working of synchronous machine, principle and working of a single phase induction motor. So first of all, principle of a synchronous machine. A synchronous machine is a electromagnetic device which converts mechanical energy into electrical energy or vice versa. It depends on two basic laws, the law of electromagnetic induction and the law of interaction. Basically, synchronous machine has two parts. One is generator and another is motor. So synchronous generator is used to generate electricity. Now, that is application of this generator is in thermal plants, in bigger plants where the electricity is big amount of electricity is generated, where we are using this type of generators. So its basic principle is the electromagnetic induction, which states that when a magnetic flux linkage changes, an EMF is induced in it, and the law of interaction is for the motors, which state that when a current carrying conductor is placed in a magnetic field, a force is experienced, or when two magnetic fields interact with each other, a torque is produced. So working of a synchronous generator, when rotor is rotated by means of a prime mover, the armature cuts the magnetic flux and an EMF is induced in the armature conductors due to electromagnetic effect, and DC supply is given to the field winding for magnetic locking, which rotates the rotor at synchronous speed, that is ns is equal to 120 f by p, where f is the frequency and p is the number of poles, and then the required voltage is generated and which is taken from the terminals. So iska ye matlab hai ki jab bhi hum generator ke rotor ko ghumate hain kisi bhi generator, kisi bhi turbine se ya kisi bhi engine se, तो उसके आर्मेचर वाइंडिंग जो होती है वो कट करती है मैग्नेटिक फ्लक्स को, जिसकी वजह से ईएमएफ इंड्यूस होती है उस आर्मेचर कंडक्टर में ड्यू टू द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन. और जनरेटर तब तक इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं करेगा जब तक कि हम उसको डीसी सप्लाई नहीं देते. ये इंडक्शन जनरेटर और सिंक्रोनस जनरेटर में यही डिफरेंस है कि सिंक्रोनस जनरेटर में हमें दूसरी सप्लाई देनी पड़ती है, डीसी सप्लाई, तब जाकर ये वोल्टेज जनरेट करता है. तब जाकर डीसी सप्लाई हम इसलिए देते हैं ताकि इसके मैग्नेट लॉक हो जाएं और इसकी जो रोटेटिंग फील्ड बना है उससे लॉक हो जाएं आपका रोटर, और वो सिंक्रोनस स्पीड से रोटेट करना स्टार्ट कर दे, जो कि फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड करती है. तब जाकर इसकी इलेक्ट्रिसिटी, ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है और वी कैन टेक दैट इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम द टर्मिनल्स. एंड नाउ वर्किंग ऑफ सिंक्रोनस मोटर. तो सिंक्रोनस मोटर को स्टार्ट करने के लिए हमें एक तो थ्री फेज एसी सप्लाई की जरूरत होती है, और एक होता है हमें एक इसके रोटर को हमें घुमाना होता है. तो व्हेन थ्री फेज सप्लाई इज गिवन टू द स्टेटर वाइंडिंग, देन रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूस्ड इन द वाइंडिंग, एंड इफ द रोटर इज मूव्ड थ्रू अनदर मोटर, देन डीसी सप्लाई इज गिवन टू द रोटर वाइंडिंग. यहाँ पर भी हमें डी सी सप्लाई देनी होती है रोटर वाइंडिंग को मैग्नेटिक लॉकिंग के लिए, ताकि जो रोटर स्टेटर के ऊपर रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बना है उसी की सेम स्पीड से रोटर भी घूमे, ताकि मोटर आपकी यानी कि सिंक्रोनस स्पीड पर आ जाए, देन मोटर विल बी स्टार्ट ड्यू टू द लॉ ऑफ इंट्रैक्शन. ओके, एंड मोटर रोटेट्स एट द सिंक्रोनस स्पीड. So this is the working of the synchronous motor. And now single phase induction motor. अब single phase induction motor क्या है, ये इसमें हम single phase AC supply देते हैं इसके stator पर, और इसमें torque produce, लेकिन हमें पता है कि जब single phase supply हम देंगे तो एक ही field बनेगा. अब एक field से हमारा torque produce नहीं होता, torque produce होने के लिए हमें two or more varying magnetic fields की जरूरत होती है. तो उसके लिए हम सिंगल फेज वाइंडिंग को स्प्लिट कर देते हैं टू पार्ट्स में, जिसे हम कहते हैं स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग, और दो फील्ड हमारे बन जाते हैं, और जिसकी इंट्रैक्शन से रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, और फिर मोटर
का रोटर स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि इस डायग्राम में भी दिखाया गया है कि यहाँ पर स्टार्टिंग वाइंडिंग है, एक मेन वाइंडिंग है जिसे मैं रोटेटिंग वाइंडिंग कह रहा हूँ, ये स्टेटर वाइंडिंग्स हैं, स्टेटर वाइंडिंग के पार्ट है। यहाँ पर मेन करंट आया आई, जिसको हमने दो करंट में डिवाइड कर दिया, आई वन और आई टू, और एक कैपेसिटर भी यहाँ पर लगा हुआ है, एक सेंट्रीफ्यूगल स्विच भी है, और ये सारे रोटर के चारों तरफ हैं। तो ये जब दो करंट इसमें दो वाइंडिंग में आते हैं, तब आपका टॉर्क रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनता है, जो कि इस रोटर में करंट प्रोड्यूस करता है, और इसमें भी एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है। तो दो मैग्नेटिक फील्ड की इंट्रैक्शन की वजह से रोटर घूमता है, और ये आपकी वर्किंग होती है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर की। और इसकी जो ये वर्किंग है, इट डिपेंड्स अपॉन द डबल फील्ड रिवॉल्विंग थ्योरी, विच स्टेट्स दैट एनी अल्टरनेटिंग क्वांटिटी कैन बी रिजोल्व इनटू टू कंपोनेंट्स हैविंग मैग्नीट्यूड हाफ ऑफ द मैक्सिमम मैग्नीट्यूड ऑफ द अल्टरनेटिंग क्वांटिटी एंड बोथ दीज कंपोनेंट्स रोटेटिंग इन अपोजिट डायरेक्शन। ओके, सो दिस इज योर सिंक्रोनस मशीन एंड इंडक्शन मोटर। थैंक यू वेरी मच।